इंग्लिश गुरुजी क्लासेस में आपका स्वागत है। मेरा नाम रविंद्र कुमार चापड़ी है। आज मैं आप लोगों के लिए एक नया कविता लेकर आया हूँ जिसका शीर्षक है ब्यूटीफुल ब्लू प्लैनेट। उसका अर्थ है सुंदर नीला ग्रह। द पोयम ब्यूटीफुल ब्लू प्लैनेट इज रिटन बाय सर्फिनो द नाइट। Let us know the introduction of this poem. इस कविता में कवि स्वच्छ वातावरण को दूषित होने के विषय में बताता है और कहता है कि पहले समुद्र नीला दिखता था, अब काला दिखता है। साथ ही साथ वन और बादल की स्थिति अच्छा नहीं है। Let us enter in the poem. Looking down at you, planet Earth. आपने नीचे की ओर देखो ग्रह पृथ्वी। आई रिमेंबर यू एज ए ब्यूटीफुल ब्लू। मैं तुम्हें याद दिलाता हूँ जैसे कि यह एक सुंदर नीला ग्रह। नाउ योर ओशंस आर ब्लैक विद ऑयल। अब तुम्हारे सागर आज तेल अर्थात प्रदूषण से काले हैं। लुक क्लोजली, यू नो इट इज ट्रू। निकट आकर देखो, तुम जानते हो यह सत्य है। Your rain forests are all gone now. तुम्हारे लंबे घने बरसाती वन अब जा चुके हैं। And your ground is a sticky brown. और तुम्हारी धरती कमजोर अर्थात बीमार से बुरे हो गए हैं। What in the world have they done to you? जो दुनिया में है लोगों ने उन्होंने तुम्हारे साथ क्या किया है। Pretty planet in the round, ओ गोल आकृति वाले अति सुंदर ग्रह। Your white cloud once held fresh water. तुम्हारे श्वेत बादल पहले लाया करते थे ताजा पानी अर्थात स्वच्छ जल। Now they are filled with the acid rain. अब वे अम्लीय वर्षा से युक्त है। Your plains are barren with erosion. तुम्हारे मैदान बंजर हो गए हैं भूशरण से। They were once overflowing with grain. वे एक समय चलकते भरे होते थे अर्थात धन्य ध्यान से भरे होते थे अनाज। When did you cloud turn such deathy grey? तुम्हारे बादल कब ऐसे जानलेवा बुरे अर्थात विषैले रूप में बदल गए। Your air is impossible to breathe. तुम्हारी हवा में असंभव है सांस लेना। Didn't you stewards even notice? क्या तुम्हारे प्रबंधकर्ता नहीं देते इस पर ध्यान कभी। Before they started to gasp and gaze. सांस लेने मुख खोलने के पहले और कठिनाई को। For the power that be not save you. क्या वे शक्तियाँ जो है तुम्हें नहीं बचा सकते। From such dismal end. उस उपेक्षापूर्ण अर्थात दुखदायी अंत से। You were so right in killing them off. तुम बहुत ही सही थे इन्हें मार गिराने में। Now you can begin again. देखो अब तुम फिर से शुरुआत कर सकते हो। Will you next caretakers be smarter? क्या तुम्हारे भविष्य की देख रेख करने वाले बुद्धिमान होंगे। And take better care of you. और तुम्हारा ठीक से रख सकेंगे ध्यान। I pray they learn to be protectors. मैं प्रार्थना करता हूँ वे रक्षक बनना सीखेंगे। We miss your beautiful blue. हम तुम्हारे सुंदर नीले रूप को याद करते हैं। Let us understand about summary of this poem. इस कविता में कवि ने हमारे पृथ्वी ग्रह की दुर्दशा के बारे में वर्णन किया है कि जैसे एक समय यह एक सुंदर नीला ग्रह अर्थात पानी से भरा हुआ नीला दिखाई देता था, लेकिन आज वही हमारे महासागर तेल की गंध की वजह से काले हो गए। वृष्टि वन सब विलुप्त हो गए, जमीन बंजर हो गई है। सफ़ेद बादल जो कभी ताजगी भरी बारिश का पानी बरसाते थे वह आज तेजाब बरसा रहे हैं।
जमीन बीमार और बुरी हो गई है, वायु में सांस लेना असंभव हो गया है, न उतनी खेती है और न उतनी फसल उगती है। जो कभी फसलों का पर्याप्त भंडार हुआ करता था, क्या इस पृथ्वी के रखवाले ने कभी इस पर ध्यान नहीं दिया? परंतु अब समय आ गया है कि हम जागे और आने वाली नई पीढ़ी को हम एक हरा भरा सुंदर नीला और उपजाऊ ग्रह दें और उन्हें संभाल के रखने का भी ज्ञान दें। कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न परीक्षा में पूछे जाते हैं। इन व्हाट सेंस हैव द एक्सप्रेशन ब्यूटीफुल ब्लू एंड प्रीटी प्लैनेट बीन यूज्ड बाय द पोएट? What lesson has nature taught us? Give reason for your answer. Suppose you are the beautiful blue planet. What prayers will you make in order to be saved from meeting the dismal end? Complete the following with the prayers. अगली बार हम फिर से एक बार एक नई इंग्लिश कहानी या कविता लेकर आएंगे। तब तक खुदा आशीष। हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। धन्यवाद।